बरसात का मौसम आपके लिए वरदान साबित होने वाला है, वो भी तब जब सावन का महीना हो। आपको क्या करना है, जैसे ही बारिश हो आपको और अपने पार्टनर को, दोनों लोग चले जाएं और दोनों लोग बारिश में नहा कर आइए। बारिश का पानी आपके जीवन के अंदर वो रंग घोल देगा जो आपके जीवन को सच में सुखमय बना देगा, आप दोनों के बीच में प्रेम को बढ़ा देगा, आप दोनों के बीच में स्पार्क खत्म हो चुका है, स्पार्क को जिंदा कर देगा। ये होता है महादेव जी की कृपा की वजह से। जो भी लोग बारिश में कपल होने के बाद नहाते हैं उनके ऊपर खास शिव जी की कृपा होती है और उनका प्रेम कभी भी एक दूसरे को धोखा